अच्छा जी, आई होप मेरा आज का ये व्लॉग और आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और आप लोग जरूर ट्राई करेंगे और मुझे जरूर फीडबैक देना। मुझे अच्छा लगता है जब आप लोग कोई मेरी बताई हुई चीज को ट्राई करो और उसका कोई ना कोई फीडबैक दो, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, व्लॉग को लाइक कर दो और अच्छे से प्यारा सा कमेंट्स कर दो। जैसे कि मैंने पहले भी बोला था, अपनी तरह का मेरी तरह का प्यारा सा मासूम सा कमेंट भी करो। तो कर दिया गुड।